तो आइए भक्तों, माँ के चरणों में अरदास करते हुए किस प्रकार से कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए चल रहे हैं। मेरी माँ और माता मेरी जगदीश्वरा, और मैं तुम्हारे चरणों में धरता शीश, और भूल चूक जो कुछ हो जा तो मैया करना धीमा। बोलिए सच्चे दरबार की जय। किस प्रकार से माँ का गुणगान करते हुए माँ को बुला रहे हैं। आजा माँ तुझे दिल ने पुकारा, आजा माँ तुझे दिल ने पुकारा, दिल ने पुकारा तू है मेरा सहारा। आजा माँ तुझे दिल ने पुकारा, आजा माँ तुझे दिल ने पुकारा, दिल ने पुकारा तू है मेरा सहारा। Everybody,